Today we learn birds' name in English and Hindi with pictures. So let's start. Sparrow. Sparrow means goraya. Goraya. Eagle. Eagle means garud. Garud. Peacock. Peacock means more. More. Robin. Robin means robin. Robin. Owl. Owl means ullu. Ullu. Crow. Crow means koa. Koa. Pigeon. Pigeon means kabutar. Kabutar. Hawk. Hawk means baz. Baz. Kingfisher. Kingfisher means nilkant. Nilkant. Flamingo. Flamingo means flamingo. Flamingo. Swan. Swan means hans. Hans. Woodpecker. Woodpecker means लकड़ी के किले. लकड़ी के किले. Hummingbird. Hummingbird means hummingbird. Hummingbird. Seagull. Seagull means seagull. Seagull. Pelican. Pelican means pelican. Pelican. Falcon. Falcon means baz. Baz. Ostrich. Ostrich means शुतुरमुर्ग. शुतुरमुर्ग. Canary. Canary means canary. Canary. Duck. Duck means बतख. बतख. Finch. Finch means finch. Finch. Albatross. Albatross means albatross. Albatross. Quail. Quail means butter. Butter. Vulture. Vulture को हम इंग्लिश में कहते हैं गिद्ध. गिद्ध. कुकू. कुकू means कोयल. कोयल. ब्लू जे. ब्लू जे को हम हिंदी में कहते हैं ब्लू जे. ब्लू जे. टुकन. टुकन को इंग्लिश में कहते हैं टुकन. टुकन. नेक्स्ट है नाइटिंगेल. नाइटिंगेल को हम इंग्लिश में कहते हैं बुलबुल. बुलबुल. कीवी बर्ड. कीवी बर्ड को इंग्लिश में कहते हैं कीवी. कीवी. व्रेन. व्रेन को हम इंग्लिश में कहते हैं रेन. रेन. मैगपाई. मैगपाई को हम इंग्लिश में कहते हैं मैगपाई. मैगपाई. काइट. काइट को हम इंग्लिश में कहते हैं चिल. चिल. स्नोवी आउल. उसे हम इंग्लिश में कहते हैं बर्फीला उल्लू. बर्फीला उल्लू. सनबर्ड. सनबर्ड को हम इंग्लिश में कहते हैं सनबर्ड. सनबर्ड. स्वालो. स्वालो मीन्स बड़ा बसंती. बड़ा बसंती. स्टॉक. स्टॉक मीन्स स्टॉक. स्टॉक. ब्लैकबर्ड. ब्लैकबर्ड मीन्स काला कौवा. काला कौवा. पफिन. पफिन मीन्स पफिंग. पफिन. पैरोट. पैरोट मीन्स तोता. तोता. मैगपाई रोबिन. उसे हम हिंदी में कहते हैं मैगपाई रोबिन. कॉर्मोरेंट. उससे हम हिंदी में कहते हैं कॉर्मोरेंट. ग्रोसबेक. ग्रोसबेक मीन्स ग्रोसबेक. Starling. Starling means
स्टार्लिंग, स्टार्लिंग। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक दे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। और इसी तरह का और वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वाचिंग, थैंक्स फॉर वाचिंग। सब्सक्राइब नाउ, थैंक्स फॉर वाचिंग। सब्सक्राइब नाउ अलोकिq चैनल।